नांदेडपासून सात किलोमीटर अंतरावर असलेल्या खुरगाव नंदुसा परिसरातील शामनेर प्रशिक्षण केंद्राचे काम प्रगतीपथावर असून येणाऱ्या काळात श्रामनेरांना प्रशिक्षित करणारे हे प्रशिक्षण केंद्र भारतातील एकमेव मुख्य केंद्र असेल असे मत प्रशिक्षण केंद्राचे प्रमुख बदंत पययाबोदी थेरो यांनी व्यक्त केले या प्रसंगी याप्रसंगी पौर्णिमेनिमित्त आयोजित प्रशिक्षण केंद्रात सुत्त सुतपठ त्रिशरण पंचशील धम्मदेसना आदी कार्यक्रम घेण्यात आले कार्यक्रमात सेवानिवृत्त अभियंता भरतकुमार कानिंदे टी पी वाघमारे यांच्यासह बौद्ध उपासक उपासिका मोठ्या संख्येने उपस्थित होते कथयंपि संघं शरणं गच्छामि कथयंपि संघं शरणं गच्छामि शरणागमन संपूर्ण आदि पाता वीरमणि सिक्खा पदं समादियामि अदिनादाना वीरमणि सिक्खा पदं समादियामि आज चैत्र पूर्णिमा के अवसर से वैसे बारह महीने के पूर्णिमा के अनुषंग से हर महीने के उन्नीस तारीख में श्राम प्रशिक्षण केंद्र खुरगाव नांदुसा तालुका जिला नांदेड़ में प्रोग्राम का आयोजन किया जाता है यहाँ पर सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होता है अनापान ध्यान सत्र भी होता है यहाँ पर धम्मदेशना का कार्यक्रम और मान्यवरों का भाषण यहाँ पर प्रोग्राम आयोजित किया जाता है और बहुत सारे हज़ारों के तादाद में लोग यहाँ हर महीने में उपस्थित होकर के सभी लाभान्वित होते हैं ये जो श्रामनेर प्रशिक्षण केंद्र है हम हर बार कहते हैं कि महाराष्ट्र और देश में ये पहला श्रामनेर प्रशिक्षण केंद्र है जो यहाँ पर श्रामनेर कुछ अभी तक साढ़े बारह सौ बन चुके हैं और कुछ कायम स्वरूपी भी भिक्खू भी बन चुके हैं तो बौद्ध धर्म का प्रचार और प्रसार करने के हेतु से ये श्रामनेर प्रशिक्षण केंद्र अभी महाराष्ट्र में देश में उभरता आप हम हाँ सब लोगों को आप सब लोगों को दिखाई दे रहा है ये जितना भी यहाँ पर प्रोग्राम चलते हैं या यहाँ की जो जमीन है यहाँ का बांधकाम है भगवान बुद्ध का स्टैचू है और यहाँ जो फूल पौधे जितना भी है ये सभी समाज के दान के ऊपर निर्माण हुआ वा, वाला है और ये स्वाभिमानी श्रावणिर प्रशिक्षण केंद्र है बाबा साहब ने जैसे कहा था कि हम अपना स्वाभिमान बेचा नहीं चाहिए इसीलिए हम स्वाभिमान की ये लड़ाई लड़ते क्योंकि बुद्ध ने हमेशा स्वाभिमान सिखाया सिखाया है इंजीनियर भरत कुमार का निंदे पी से मैं रिटायर हुआ हूँ और मैं ये जो बदंत पया मोदी जी है उनके अंडर में जो यहाँ महाविहार का काम चल रहा है ये काम अपने बहुत ही बड़ा काम है और एक डायनामिक काम है कि जो ये जो विहार बनने जा रहा है ये विहार मेरे ख़्याल से तो एक टेक्निकली मैं एक जानकार बोल के इस कहता हूँ कि ये एक अपने एक अपने इंडिया में एक मॉडल हो जाएगा और इसका बांध काम भी उसी तरह से चल रहा है इसका फाउंडेशन भी बहुत बढ़िया हमने यहाँ तैयार किया है और ये और इसकी एक ख़ास बात है कि ये जो बनने जा रहा है ये आपने लोग जो बाबा साहब और तथागत गौतम बुद्ध को मानने वाले जो लोग हैं जो मूवमेंट के लोग हैं उनके ज़रिए से ही चल रहा है और उनके पैसे से उनके दान के ऊपर ही चल रहा है यहाँ कोई ही शास गवर्नमेंट की शासकीय योजना कोई नहीं है ये खाली दान दाते जो है बाबा साहब और तथागत को मानने वाले उनके ज़रिए से ही ये काम चालू है जय भीम मैं टी पी सर रिटायर्ड टीचर हूँ श्रामनेर केंद्र में जो भी कंस्ट्रक्शन चालू है वो कंस्ट्रक्शन के बारे में तमाम नंदेड़ शहर और जिले में या यह यह महाराष्ट्र में जो भी लोग यहाँ पर आते हैं कुछ लेकर ही जाते हैं तभी सभी सभी बौद्ध जनों को मैं अपील करूँगा कि जो यहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन चालू है बिहार का बहुत बड़ा उनमें योगदान देना चाहिए मेरी तरफ से मैं भी जितना हो सकता है मेरे वेतन में से मैं यहाँ पर दान देता हूँ और सभी बौद्ध जनों को ये कहना चाहूँगा आप भी अपने तरीके से जितना हो उतना या या कंस्ट्रक्शन में आ, हिस्सा लो योगदान दो और ऐसे अपील करूंगा और सभी बौद्ध जनों को मैं यहाँ पर जय करता हूँ और मेरी बात मैं प्राध्यापक ये छिंगे सर आज खुरगांव आज खुरगांव नांदुसा यहाँ भंते पाया बोधि जी की ओर से एक महाबौद्ध विहार की निर्मित होने जा रही है इसी निर्मिति कार्य के लिए मैं और मेरी ओर से बौद्ध धर्म के अनुयायियों को अपील करना चाहता हूँ कि इस अष्ट विहार के लिए अपने हैसियत के मुताबिक उचित प्रकार दान देने का काम करते रहे इस विहार की ओर से भंते पया बोधि की मार्गदर्शन से हजारों शिविरार्थी भंते तैयार होने वाले हैं और इसे तैयार होने वाले भिक्खू की ओर से तथागत गौतमबुद्ध महामानव डॉक्टर बाबा साहब के अंबेडकर के विचारों का प्रचार और प्रसार होने का कार्य भंते पयाबोधि थेरो नांदुसा खुरगाव प्रशिक्षण केंद्र की ओर से होने जा रहा है इसलिए मेरी ओर से बहुत बहुत सारी बधाइयाँ उनको देता हूँ जय मैं भगत आर्यम राणार वैभव नगर यथिल रहवासी है मी शुरुआती भंतेजीच्या पय्याबोधी भंतेजीच्या सोबत आहे आणि जी जमीन घेतली ही त्यांच्या अगोदरपासून आम्ही बरेचसे या ठिकाणी पाहून करून सर्व व्यवस्थिशीर जमिनीचा सौदा केलेला आहे आणि जवळजवळ पाच वर्षापासून मी सोबत आहे